हे गाइस, मेरा पे नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी नार्जो N55 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को ऑफ करना चाहते, बंद करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपके करेगा सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में सिस्टम सेटिंग्स का ऑप्शन दिया जाता है, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे जाना है। तो यहाँ पे आपको जीबोर्ड का ऑप्शन दिया जाता है, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको फ्रीक्वेंसीज के ऑप्शन पे जाना है। तो आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो आप इसे स्टेप से ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो इस स्टेप से आप कीबोर्ड साउंड को ऑफ कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।